Hello guys, welcome back to the Tech with a very big news and सही न्यूज़ जिनको का सामने है तो बहुत ही बड़ी सेलिब्रिटी बहुत बड़ी शख्सियत क्या आते तो उसकी डेथ कैसे हुई आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि उसकी जो है अचानक बहुत ज़्यादा तबीयत खराब होने की वजह से जो है ले जाया गया और उसके में डॉक्टर इज नो मोर तो उसकी जो है डेथ हो गई थी रेलवे स्टेशन के ऊपर बहुत से सवाल होने लगी जो अभी भी निकल कर सामने है तो बहुत से लोग ये वीडियो लाइव देखना चाहते हैं तो हम आपको सिंपल तरीका बताते हैं हमारे चैनल कॉपी करके गूगल पे जाकर पेस्ट करें वहाँ पर सीधी पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। थैंक यू सो मच।